अधूरी मोहब्बत का नगर। एक औपन्यासिक अंदाज में लंबा हिंदी गीत। पुराने शहर की उन संकरी गलियों में जहां शामें धुएं और चाय की खुशबू में खो जाती थी, वहीं एक टूटी सी हवेली के झरोखे पर हर रोज कोई आंखें किसी का इंतजार करती थी। वो लड़की किताबों में सूखे फूल छुपाती थी और लड़का बारिश में भीगकर कविताएं लिखता था। दोनों एक दूसरे से अनजान नहीं थे, मगर मोहब्बत का इजहार उनके शहर में सबसे मुश्किल काम था। मगर की हवाओं में अजीब सी उदासी थी। हर रास्ता किसी अधूरी कहानी तक जाता था। लोग हंसते थे, बाजार सजते थे, मगर हर चेहरे के पीछे कोई टूटा हुआ सपना छुपा रहता था। वो जब पहली बार उससे मिली तो मंदिर की सीढ़ियों पर शाम उतर रही थी। सूरज नदी के पानी में डूब रहा था और उसकी आंखों में जैसे पूरा आसमां चमक रहा था। उसने धीरे से पूछा, क्या तुम भी कहानियां लिखते हो? लड़का मुस्कुराया और बोला, नहीं, मैं तो बस टूटे दिलों की आवाज सुनता हूं। उस दिन के बाद हर शाम दोनों उसी घाट पर मिलने लगे। वो अपने सपनों की बातें करती और वो उसकी बातों को गीत बना देता। नगर के पुराने पीपल के नीचे एक छोटी सी चाय की दुकानें थी, जहां बूढ़ा दुकानदार हमेशा कहता, मोहब्बत यहां कभी पूरी नहीं होती साहब। ये शहर सिर्फ यादें देता है, लेकिन इश्क कहां किसी की सुनता है। दोनों ने सपनों का एक छोटा सा घर बना लिया, जिसकी दीवारों पर बारिश गुनगुनाती थी और खिड़कियों में चांद मुस्कुराता था। वो लड़की रातों में छत पर बैठकर सितारों को गिना करती थी। लड़का दूर खड़ा उसे देखता रहता, जैसे कोई शायर अपनी अधूरी गजल को देख रहा हो। धीरे धीरे नागर में बातें फैलने लगी। लोगों ने उनके मिलने पर सवाल उठाए। रिश्तों की दीवारें खड़ी कर दी गई और समाज ने मोहब्बत को अनाह कहना शुरू कर दिया। एक रात तेज बारिश हुई, बिजलियां पूरे शहर पर गिर रही थी। वो भागती हुई उसके पास आई और कांपती आवाज में बोली, अगर मैं इस शहर से चली जाऊं तो क्या तुम मुझे भूल जाओगे? लड़का कुछ देर चुप रहा, फिर उसने उसका हाथ पकड़कर कहा, तुम्हें भूलना ऐसा होगा जैसे कोई नदी अपने पानी को भूल जाए। उस रात दोनों बहुत रोए। बारिश भी जैसे उनके साथ रो रही थी। नगर की गलियों में भीगे हुए सपनों की खुशबू फैल गई थी। अगली सुबह उसके घर के बाहर एक पुरानी गाड़ी खड़ी थी। लड़की के पिता
खड़ा था। न कोई वादा हुआ, न कोई कसमें खाई गई, बस दो आंखों में पूरी दुनिया का दर्द उतर आया। गाड़ी धीरे धीरे दूर चली गई, नगर की गलियां फिर वैसी ही हो गई, सूनी, शांत और उदास। साल बीत गए। लड़का अब शहर का मशहूर लेखक बन चुका था। उसकी किताबों में हमेशा एक लड़की का जिक्र होता, जो बारिश में भीगते हुए सितारों को देखा करती थी। लोग उसकी कहानियां पढ़कर रोते थे, मगर कोई नहीं जानता था कि हर शब्द के पीछे एक अधूरी मोहब्बत दफन है। एक शाम वो फिर उसी पुराने घाट पर गया। नदी अब भी बह रही थी, पीपल का पेड़ अब भी खड़ा था, और बूढ़ा चाय वाला अब बहुत बूढ़ा हो चुका था। उसने लड़के को देखकर मुस्कुराते हुए कहा, मैंने कहा था ना साहब, ये शहर मोहब्बत पूरी नहीं होने देता। लड़का हल्का सा हंसा, मगर उसकी आंखें भीग गई। तभी पीछे से एक जानी पहचानी आवाज आई। क्या अब भी टूटे दिलों की आवाज सुनते हो? वो पल जैसे थम गया। उसने मुड़कर देखा, वही लड़की सफेद दुपट्टे में खड़ी थी, आंखों में वही चमक, मगर चेहरे पर वक्त की हल्की उदासी। दोनों कुछ देर तक बस एक दूसरे को देखते रहे। फिर वो धीरे से बोली, मैं लौट आई हूं। उसकी आवाज सुनते ही सालों से जमा दर्द आंखों से बह निकला। नगर की हवा